हेलो दोस्तों, ये है झारखंड, रांची। यहाँ तो काफ़ी ज़ोरों से बारिश हो रही है और बारिश छोड़ने का नाम ही नहीं ले रही है। एक तरफ लोग कोरोना से पीड़ित, दूसरी ओर बारिश से। ज़रा सोचिए, इंसान जाए तो कहाँ जाए। चारों तरफ से मार, सिर्फ इंसानों के साथ, उन गरीब मज़दूरों के साथ जो रोज़ कमा खा रहे थे। उनका क्या हर्ष हो होगा इन दिनों। भगवान ही मालिक है, भगवान ही मालिक है, भगवान ही